तो हेलो दोस्तों, मेरे पास एक होम थिएटर रिपेयर होने के लिए है। ये हम लोग का 2.1 होम थिएटर है। जैसे ये हम लोग का इंडेक्स कंपनी का, ठीक है। कोई से भी कंपनी का हो सकता है दोस्तों, ठीक है। और इस पे फॉल्ट क्या है, जैसे एक चैनल से हम लोग का सही आवाज़ आ रहा है, लेकिन एक चैनल से हम लोग का सन आउट आवाज़ आ रहा है दोस्तों, ठीक है। तो चलिए मैं आपको इस जगह पे दिखाता हूँ। तो सबसे पहले मैं इसको ऐसे घुमा लिया, और घुमाने के बाद देखिए इस जगह पे मैं लीड लगा देता हूँ, मतलब जो सैटेलाइट स्पीकर है, ठीक है। तो मैं आपको दोनों ही पे चेक करवा के दिखाऊंगा। सबसे पहले इस पे मैं चेक करवा के दिखाऊंगा। देखिए इस पे, देखिए इस पे कैसा साउंड आ रहा है, ठीक है। और दूसरे पे देखिए मैं इसको इस दूसरे पे चेक कर रहा हूँ, तो ये सही है। चलिए मैं इसको ऑन करके ऑफ करता हूँ दोबारा से। इसी के देखिए, ठीक है। इसमें हम लोग का ब्लूटूथ नहीं है, लेकिन इस होम थिएटर पे ये हम लोग का, ठीक है। तो इसी पे इसको रिपेयर करेंगे दोस्तों। ये हम लोग का कहाँ से सन आउट आवाज़ आ रहा है, ऐसे देखिए इसी पे, ठीक है। देखिए इस जगह पे मतलब वॉल्यूम वगैरह कुछ भी काम नहीं कर रहा है, लेकिन जैसे हम लोग का साउंड आ रहा है। तो इसी को रिपेयर करेंगे। तो सबसे पहले इसको क्या करेंगे, इसको बंद करेंगे। बंद करने के बाद इसको पीछे की साइड से खोलेंगे। चलिए इसको खोल लेते हैं। तो दोस्तों इसको मैंने खोल के रखे हैं ऑलरेडी, ठीक है। तो मैंने इसको दो ही स्क्रू की जगह पर लगा के रखे हैं। और ये मैंने मतलब दुकान से मैं घर पे वीडियो शूट कर रहा हूँ दोस्तों, ठीक है। दुकान पे वीडियो शूट नहीं कर सकता, कुछ जगह पे गाड़ी का हॉर्न वगैरह बहुत साउंड है उससे, इसीलिए, ठीक है। तो चलिए इस पर मैंने प्रॉब्लम देख लिया है। तो ये कहाँ से प्रॉब्लम आ रहा है, और इसको मतलब एक जगह पे रिपेयर करने को भी दिया है। तो जगह पे रिपेयर कर तो दिया था, तो लेकिन दोबारा से ख़राब हो गया, मतलब 1-2 महीना चलने के बाद। तो इस जगह पे देखिए, तो ये हम लोग का प्रॉब्लम सॉल्व आ रहा, मतलब इसका जो फॉल्ट आ रहा है, ये फॉल्ट आ रहा है ये वाला आईसी से दोस्तों। जो हम लोग का मतलब इस पर 3 आईसी लगेगी है इस जगह पे। देखिए एक हम लोग का बेस के लिए होगा, एक हम लोग का, 2 हम लोग का सैटेलाइट स्पीकर के लिए होगा। तो इस जगह पे देखिए इस पे 3 आईसी है, ठीक है। तो यही आईसी एक बार मतलब चेंज किया हुआ ये हम लोग का, ये तीनों तो इस सॉरी तीनों बोलते 2, इससे हम लोग का ओरिजिनल इंटेक्स में लिखा है। इसका स्टिकर भी दिया गया ऊपर से। ये लोकल आईसी है। तो ये लोकल आईसी हम लोग का ज़्यादा दिन टिक नहीं पाता दोस्तों, ठीक है। तो इस जगह पे मैं क्या करूँगा, इस जगह पे ये जो लोकल आईसी खोल के मैं इस पर ओरिजिनल आईसी लगाऊंगा। लेकिन ये पुराना है, लेकिन मैं दूसरा बोर्ड से इसको खोल के लगाऊंगा, ये वाला आईसी इस जगह पे देख सकते हैं। तो चलिए इसको स्टेप बाय स्टेप रिपेयर करेंगे। और इस जगह पे सबसे पहले दोस्तों इस आईसी को मैं चेंज करके देखूंगा, ठीक है। तो चलिए आपको कैसे चेक करना है इस जगह पे देख सकते हैं। तो इसको मैं सबसे पहले लगा देता हूँ इस जगह पे, और इस पर दे दूँगा तो सप्लाई। तो ये सही है। इस जगह पे देखिए ये हम लोग का सन और जैसा आवाज़ आ रहा है, ठीक है। तो इस पर क्या करेंगे, इस जगह पे मैं आपको, ये तो ऐसे रहेगा, ठीक है। जो 1 नंबर जो पिन है, 1 नंबर पिन पर आपको ऐसे करके टच करके देखना, इस जगह पे मतलब हमिंग वगैरह कर रहा है, ठीक है। तो कैसा पता चलेगा, तो देखिए इस जगह पे मैंने इसको लगाया, तो इस पे तो सही आ रहा, इस पे आ रहा है क्या, देखते हैं कौन सा देखिए ऐसे, मतलब इस पे सही है। इसको मैं चलिए चेक कर लेता हूँ, ये वाला कौन सा चैनल के लिए है। नहीं, तो इस पे दोस्तों इस जगह पे ये वाला आईसी सही है, ठीक है। ये वाला आईसी सही है, इस बीच वाला जो आईसी है यही ख़राब हुआ, ठीक है। तो इसको मैंने सबसे पहले मैंने इसको अच्छा से चेक नहीं किया था, ठीक है। तो चेक करने के बाद अभी मैंने जैसे चीज़ को चेक किया, तो इस पर फॉल्ट निकल के आ रहा है। इस पर कोई भी हार्मिंग नहीं कर रहा, लेकिन इस पर हम लोग का हार्मिंग कर रहा है। देखिए एक आवाज़ आ रहा है, ठीक है। इस पर भी आवाज़ आ रहा है, जो हम लोग का बेस के लिए इस्तेमाल हुआ
जो आईसी, ठीक है। तो चलिए मैं आपको इस जगह पे जूम करवा के दिखाता हूँ। तो हम लोग का आईसी निकालना है ये वाला प्रिंट। तो ये वाला प्रिंट हम लोग का देखिए इस जगह से गया है, इस जगह से इस वाले में, तो ये वाला है। तो इसको पहले सबसे पहले चेंज करके देखते हैं। तो चलिए इसको खोल लेते हैं और इसको बंद करते हैं। तो बंद करने के बाद इसको पता चलेगा ये क्या हुआ है। तो इसको मैं डिसोल्डिंग वायर से मैं इसको निकाल लेता हूँ आईसी को। तो मतलब दोस्तों इस जगह पे जो ओरिजिनल जो आईसी है यही ख़राब हुआ है। जो लोकल आईसी जो लगाए गए हैं मतलब, ठीक है, तो वो भी आईसी वो अच्छा है, लेकिन उसको लोकल भी नहीं कह सकते हैं। तो वो भी अच्छा आईसी है, तो तभी भी इसको लोकल ही कहा जाएगा क्योंकि मार्केट का आईसी है यार। ये ओरिजिनल आईसी था लेकिन। चलिए ये हो गया। अब इसको इस जगह से आईसी को निकालते हैं। तो ये बीज वाला आईसी है मतलब, तो इसको निकालूंगा। कहाँ गया इसका? तो चलिए इसको इस जगह पे इसको पकड़ेंगे और कहाँ कौन सा प्रिंट पे इस जगह पे लग रहा है इसको देख के इसको निकाल देते हैं। तो दोस्तों ये वाला आईसी है, ठीक है, ये ओरिजिनल आईसी है, लेकिन आप इस जगह पे देख सकते हैं इस जगह पे इंडेक्स वगैरह सब कुछ दिए गए हैं मतलब। चलिए अब इसका जो लोकल जो आईसी है इस यही आईसी लगा देते हैं इस पे, और इस पे मतलब जैसा था वैसे ही लगा देंगे दोस्तों इस जगह पे जो कवर वगैरह। तो ये लग गया। अब चलिए इसको इसको लगा देते हैं, इसको इसको कसेंगे।
ठीक है। तो इसको मैंने टाइट कर दिया अच्छा से। अब चलिए इस जगह पे इसको घुमा के इसको सोल्डरिंग करेंगे। तो इसको मैं एक बार देख लेता हूँ इसका प्रिंट वगैरह सही से बैठा है या नहीं। ये सही से बैठा है दोस्तों, ठीक है। चलिए अब इसको सोल्डरिंग कर देते हैं। तो ये हो गया दोस्तों। अब चलिए इस जगह पे देख लेते हैं एक दूसरे प्रिंट से टच तो नहीं ना है। बहुत गया भाई, इस पर तो टच तो नहीं होना चाहिए, इस पर 5 ही प्रिंट है। चलिए अब इस पर देंगे एक बार सप्लाई। तो सप्लाई देने के बाद इसको चेक करेंगे। तो ये हम लोग का रेट पे ऑटोमेटिक मतलब हमिंग का जैसा एक आवाज़ आ रहा था, सनसनाहट देता हूँ। तो इसको मैंने सप्लाई दे दिया दोस्तों। ये हम लोग का सही हो चुका है। अब चलिए मैं आपको इस जगह पे दिखाता हूँ। इस जगह पे देखिए, ठीक है दोस्तों। अब चलिए इस पे दिखाता हूँ आपको, ठीक है। अब चलिए इसका जो बेस के लिए बेस पे भी आपको साउंड दिखाता हूँ। इस जगह पे देखिए, ठीक है। तो मतलब दोस्तों हम लोग का तीनों प्रिंट कंप्लीट हो चुका है, कोई भी इस जगह पे दिक्कत नहीं। आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, इसको मैं आपको चालू करके नहीं दिखा सकता हूँ, ठीक है। इस पे एक ब्लूटूथ है नहीं, और इसका मोबाइल का जो जैक है पीछे की साइड से जो लेफ्ट राइट ऑडियो जो जाएगा इस पे पोर्ट पे, ठीक है, उसका मतलब उसका क्या बोलते हैं, उसका ईओक्स केबल मेरे पास नहीं है दोस्तों, ठीक है। इसलिए तो मेरे पास सब सामान मैंने दुकान पे लेके चले गए, ये मैं वीडियो बना हुआ घर पे, इसलिए दोस्तों, ठीक है। तो अब इस जगह पे देख सकते हैं। चलिए मैं आपको इस जगह पे दोबारा से एक बार ट्राई करके दिखाता हूँ। देखिए, ठीक है। आईसी यदि खराब रहता तो ये हम लोग का हमिंग नहीं करता। और पहला जो आईसी था ये वाला, तो इस पर कोई भी हमिंग नहीं कर रहा था, ठीक है। तो इसको अभी जगह पे देख सकते हैं, मैंने आपको पहले भी टच करके दिखाया था, कोई भी हमिंग नहीं कर रहा था, ठीक है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा तो कमेंट कर जरूर बताना, ठीक है। तो और भी यदि होम थिएटर 4440 के बारे में यदि सीखना चाहते हैं तो इस चैनल पर जाकर देख के सीख सकते हैं। मैंने बहुत सारे वीडियो बना कर रखे हैं दोस्तों, ठीक है। और इसका जो पेचकस वगैरह स्क्रू वगैरह मतलब 2 ही लगा कर लेके आए थे दुकान से, 2 लेके जाकर दुकान पर लगा कर कस्टमर को दे देंगे दोस्तों, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो इतना ही। वीडियो चलते लाइक करके कमेंट करना ना भूलें। नए टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं।